रोशन ज़मीर मुहय्युद्दीन अब्दुल कादिर जीलानी। आपके दर पे रखकर उठाऊं मैं सर, आहा, ये अकीदत को मेरी गवारा नहीं। या मेरे गौसे आजम सरकार, आपके दर पे रखकर उठाऊं मैं सर, ये अकीदत को मेरी गवारा नहीं। मेरी हालत पे गौसे आजम करम कीजिए, मेरा दुनिया में कोई सहारा नहीं। बेशक मिल रही है मुरादें यहाँ दम बदम, मैं भी आया हूँ लेकर उम्मीदें करम। कौन साइल है जिसको नवाजा नहीं, तुमने किसका मुकद्दर सवारा नहीं। अपने बिगड़े मुकद्दर से लाचार हूँ, एक निगाहे करम का तलबगार हूँ। दिल तो यूं भी गुजर ही रहे हैं मगर बिल तुम्हारे करम के गुजारा नहीं। बिल तुम्हारे करम के वाह गुजारा नहीं। मगर आप उजड़ी हुई दुनिया को बसाने वाले, आहा, या मेरे गौसे आजम जीलानी कुतुब रब्बानी, आप उजड़ी हुई दुनिया को बसाने वाले, पल में बिगड़ी हुई हर बात बनाने वाले, गम के मारों को कलेजे से लगाने वाले, क्या बिगाड़ेंगे भला मेरा जमाने वाले। गौसे आजम है मेरी लाज बचाने वाले, गौसे आज़म है मेरी लाज बचाने वाले। लेकिन सामीन, मेरे गौसे आजम के बारे में मुफ्ती आजम हिंद हुजूर मुस्तफ़ा रजा खान नूरी बरेलवी क्या फरमाते हैं, समात फरमाइए। खिला मेरे दिल की कली गौसे आजम, तवज्जो, खिला मेरे दिल की कली गौसे आजम, मिटा कल्ब की बेकली गौसे आजम। खिला मेरे दिल की कली गौसे आजम, मिटा कल्ब की बेकली गौसे आजम। जो डूबी थी कश्ती वो दम में निकाली, जो डूबी थी कश्ती वो दम में निकाली, तुझे ऐसी कुदरत मिली गौसे आजम। तुझे ऐसी कुदरत मिली गौसे आजम। कदम गर्दने औलिया पर है तेरा, कदम गर्दने औलिया पर है तेरा, तू है रब का ऐसा वली गौसे आजम। कदम गर्दने औलिया पर है तेरा, तू है रब का ऐसा वली गौसे आजम। कदम गर्दने औलिया पर है तेरा, तू है रब का ऐसा वली गौसे आजम। और फिदा तुझ पे हो जाए नूरी ये मुस्तर, ये है इसकी ख्वाहिश दिली गौसे आजम। फिदा तुझ पे हो जाए नूरी ये मुज्तर, ये है इसकी ख्वाहिश ये दिली। है इसकी ख्वाहिश दिली गौसे आजम। ये 100 रुपए का नजराना इस खते पर आया है, भाई ने दिया है, बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं मनकबत सुनाने जा रहा हूं आपको, सुने साहब कैसे कि न हो क्यों मर तबा आला,
सभी गौसे आजम के चाहने वाले सुने, मैं देखना चाहता हूं कौन कौन है इस वक्त यहाँ, जरा हाथ उठाकर बता दें। गौस पाक का चाहने वाला, हाय हाय सुभान अल्लाह, ये भी मेरे गौस के चाहने वाले हैं। क्या बात है, अल्लाह खुश रखे आपको। सुनो मेरे भाई इधर जो खड़े हैं कूलर के सामने, न हो क्यों मर्तबा आला, न हो क्यों मर्तबा आला, न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का, न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का, न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का। कैसे? न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का, न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का, न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का, न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का, न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का। ऐ मोमिनो, नबी से मिलता है शजरा, नबी से मिलता है शजरा जनाबे गौसे आजम का, नबी से मिलता है शजरा जनाबे गौसे आजम का, नबी से मिलता है शजरा जनाबे गौसे आजम का, नबी से मिलता है इधर आओ बेटा। जनाबे गौसे आजम का, नबी से मिलता है शजरा जनाबे गौसे आजम का। ये हकीकत है। न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का, हो क्यों मर्तबा आला गौसे आजम का, न हो क्यों मर्तबा आला जनाबे गौसे आजम का, नबी से मिलता है शजरा, नबी से मिलता है शजरा जनाबे गौसे आजम आजम का, नबी से मिलता है शजरा जनाबे गौसे आजम का, नबी से मिलता है शजरा जनाबे गौसे आजम का। ऐ मोमिनो, शेर सुनो शेर। मियाँ हुजूर, मियाँ तवज्जो चाहता हूँ हमारे अजमेर वाले मियाँ जो यहाँ तशरीफ रखते हैं, इस शेर पर मैं आपसे भी दुआएं चाहता हूँ। देखिए साहब, शायर ने अपने मिजाज का शेर, एक नए अंदाज का शेर लिखा है। कैसे? ये वो पैसा,
ये वो पैसा नहीं जो नोटबंदी से बदल जाए। ये वो पैसा नहीं जो नोटबंदी से बदल जाए। ये वो पैसा नहीं जो नोटबंदी से बदल जाए। देखिए ये नए डिजाइन का 100 रुपए का नोट या 50 या 200 जो यहाँ नोटबंदी के बाद हिंदुस्तान में आया नए कलर में नए डिजाइन में, तो शायर कहना क्या चाहता है कि ये तो जो पैसा है, लेकिन ये वो पैसा है गौसे पाक के दीवानों, ये वो पैसा नहीं जो नोटबंदी से बदल जाए। ये वो पैसा नहीं जो नोटबंदी से बदल जाए। ये वो पैसा नहीं जो नोटबंदी से बदल जाए। ये वो पैसा नहीं जो नोटबंदी से बदल जाए। ये कैसा पैसा है? चलेगा इंशाल्लाह, चलेगा हश्र तक सिक्का, चलेगा हश्र तक सिक्का, चलेगा हश्र तक सिक्का जनाबे गौसे आज़म का चलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। सिक्का जनाबे गौसे आज़म का चलेगा। हश्र तक जगा जनाबे गौसे आज़म का चलेगा। हश्र तक सिक्का जनाबे गौसे आज़म का चलेगा हश्र तक सिक्का जनाबे गौसे आज़म का। चलेगा हश्र तक सिक्का जनाबे गौसे आज़म का। एक मशवरा है मेरा गौसे पाक के चाहने वालों के लिए, गरीब नवाज के चाहने वालों के लिए। क्या? हुसूले खैरो बरकत की तमन्ना है तो ऐ लोगो, हुसूले खैरो बरकत की तमन्ना है तो ऐ लोगो। हुसूले खैरो बरकत की तमन्ना है तो ऐ लोगो। अगर चाहते हो कि मकान में दुकान में तरक्की हो, खैर व बरकत होती रहे, तो देखिए शायर ने अपना एक फिर नए मिजाज का शेर आपके सामने रखने की कोशिश की है। बाकी मैं देखना चाहता हूं कितने लोग इस शेर को सुनते हैं और कितने पसंद करते हैं। शेर ये है, हुसूले हुसूले खैरो बरकत की तमन्ना है तो ऐ लोगो। हुसूले खैरो बरकत की तमन्ना है तो ऐ लोगो। हुसूले खैरो बरकत की तमन्ना है तो ऐ लोगो। हुसूले खैरो बरकत की तमन्ना है तो ऐ लोगो। क्या करना है आपको? लगा लो लगा लो लगा लो गेट पर तुगरा, लगा लो गेट पर तुगरा जनाबे गौसे आज़म का। लगा लो गेट पर तुगरा जनाबे गौसे आज़म का। लगा
दो शेर है, आखिर में इनको भी सुना रहा हूं। हुसूल खैर बरकत की तमन्ना है तो ऐ लोगो, लगा लो गेट पर तुगरा जनाबे गौसे आजम का, मगर कैसे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दरे जीला, गौस पाक के दरबार में जाने की इजाजत किसको मिलती है? दरे जीला पे जाने की इजाजत उसको मिलती है। दरे जीला पे जाने की सादत उसको मिलती है। दरे जीला पे जाने की सादत उसको मिलती है। दरे जीला है मोमिनो, दरे जीला पे जाने की सादत उसको मिलती है जिसे मिलता है परवाना। जिसे मिलता है परवाना, जिसे आता है परवाना जनाबे गौसे आज़म का। जिसे आता है परवाना जनाबे गौसे आज़म का। जिसे आता है परवाना जनाबे गौसे आज़म का। जिसे आता परवाना जनाबे गौसे आज़म का। और कहना है बिला तफरीको मजहब आज भी दरबारे जीला से। बिला तफरीक मजहब आज भी दरबारे जीला से। इस शेर को मैं अगर गरीब नवाज की शान में पढ़ूं तो और मजा देगा इंशाल्लाह, क्योंकि हिंदुस्तान वो जगह है जहां बिला तफरीक व मजहब सभी समुदाय के लोग, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, मेरे ख्वाजा के दर पे जाते हैं और अपने मन की मुरादें पाते हैं। दरबार ख्वाजा ऐसा दरबार है। तो मैं मिसरा चेंज कर रहा हूं और ये कह रहा हूं क्या, बिला तफरीक मजहब आज भी, बिला तफरीक, बिला तफरीक मजहब आज भी दरबार ख्वाजा से। बिला तफरीक मजहब भी आज भी दरबार ख्वाजा से। बिला तफरीक मजहब आज भी दरबार ख्वाजा से। तो बिला तफरीक मजहब आज भी दरबार ख्वाजा से। रवां है फैज का दरिया, रवां है